साउंड इफ़ेक्ट हमारी वीडियो को जीरो से हीरो बनाने का काम आता है, आपको पता ही होगा। तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि आप वीडियो को स्किप नहीं करोगे तो आपको क्या क्या बेनिफिट मिलेंगे। सबसे पहला बेनिफिट, आपको साउंड इफ़ेक्ट का नाम याद हो जाएगा। दूसरा बेनिफिट ये है कि जब आप वीडियो एडिटिंग कर रहे होंगे तो एंड में आएगा कि इस जगह पे जो साउंड इफ़ेक्ट लगेगा वो मेरे पास है, इसीलिए आप साउंड इफ़ेक्ट को पूरा सुन लीजिएगा। तो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो। अब मिलते हैं अगली वीडियो में। टाटा एंड बाय बाय।